अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तौहीद इकबाल चैनल के साथ खुशामदीद कहता हूँ तमाम दोस्तों को। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जो नए आने वाले दोस्त हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को दबा लें। और जो पुराने दोस्त हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल पर आने वाली तमाम वीडियो को पूरा देखा करें और आगे शेयर किया करें, ताकि दूसरे दोस्तों को भी फ़ायदा हासिल हो सके। मेडिसिन के हवाले से, मेडिकल के हवाले से रिव्यू करता हूँ। तो रिव्यू करने से पहले आज बताता चलूँ कि आज का रिव्यू है ओरोलिन सिरप के हवाले से। मौसम खांसी का है, सर्दी काफ़ी है, तो इसलिए खांसी का सिरप है ओरोलिन। तो इसके हवाले से आज रिव्यू करूँगा। ओरोलिन सिरप 120 ml जो है, ये बहुत ही अच्छी कंपनी डॉन वैली का सिरप है। फार प्रोडक्टिव कफ के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। इसमें बहुत ही अच्छा फार्मूला माइनोफाइलिन प्लस कंपाउंड सिरप है और ये प्रोडक्टिव कफ यानी कि बलगमी खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है। दोस्तों, खांसी का मौसम बहुत ही अच्छा सिरप आपके लिए ये आज इस पर रिव्यू कर रहा हूँ। तो ओरोलिन सिरप जो है ये बहुत ही अच्छा सिरप है और सस्ती प्राइस में दस्तयाब है मार्केट में। तो आप लोगों से इसका आज रिव्यू करने वाला हूँ और बताने वाला हूँ। सिर्फ 65 रुपये इसकी कीमत है, आप देख सकते हैं। डॉन वैली कंपनी का सिरप है, माइनोफाइलिन प्लस इसमें फार्मूला है। तो इसकी ये ख़ुराक भी लिखी हुई है इसके ऊपर, किस तरह इस्तेमाल करना है। जो आपके अंदर बलगमी खांसी होती है, जो खांसी बलगम के साथ आती है, सर्दियों में बलगम का इखराज करता है और बलगमी खांसी से आराम देता है। तो जिन लोगों को बलगमी खांसी है वो ओरोलिन यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यूज़ करने से पहले मैं पहले भी कहता हूँ, आज भी कहूँगा कि कभी भी ख़ुद से कोई मेडिसिन इस्तेमाल ना करें, मेरे कहने पर भी इस्तेमाल ना करें। मैं तो सिर्फ इसका रिव्यू करता हूँ ताकि आपको पता हो कि कौन सा सिरप, कौन सी गोली, कौन सी मेडिसिन जो है वो किस चीज़ के लिए इस्तेमाल की जाती है। एक्सपेक्टोरेंट ये सिरप ओरोलिन अपने डॉक्टर के मशवरे के बगैर फिर भी इस्तेमाल मत करें। डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें, उसके बाद इसको इस्तेमाल करें। तो इसमें जब ये इस्तेमाल करते हैं कोई भी खांसी का सिरप, उसमें थोड़ी सी गनूदगी हो जाती है। अगर किसी को गनूदगी हो जाए तो वो गाड़ी मत चलाए, कोई मशीन वगैरह मत चलाए, ठीक है। ओरोलिन सिरप या कोई भी खांसी का सिरप पीने से गनूदगी का डर होता है। तो बराए मेहरबानी कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें और तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। शरबत को इस्तेमाल करने से पहले हलाएं ज़रूर अच्छे तरीके से और फिर इसको इस्तेमाल करें। तो कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल करने से पहले और इस्तेमाल करने के बाद दुरूद पाक पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह ताला उसमें फ़ायदा होगा। ये मैं पहले भी बताता हूँ, आज भी। और जो नए आने वाले दोस्तों से उनसे फिर रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबा दें, ताकि आपको मेरी तमाम आने वाली वीडियोस मिल सकें। पुराने दोस्तों से दरख्वास्त है कि वो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों तक इसकी रसाई करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।